हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा हार्ट साउंड। हार्ट साउंड, ठीक है। हार्ट साउंड नॉर्मली दो हार्ट साउंड होती है, नॉर्मल और एबनॉर्मल। ये किस कारण से होती है, कौन सा कॉज है, कैसे हम लिसन कर सकते हैं, कौन सी फेज के अंदर होती है, उसका हम आज पता करेंगे। तो नॉर्मली जो हम हार्ट साउंड होती है, तो ब्लड का जो ड्रेन होता है, तो ब्लड ड्रेन करता है एट्रियम से वेंट्रिकल में, एट्रियम से वेंट्रिकल में, और वेंट्रिकल से एट्रियम से वेंट्रिकल, और वेंट्रिकल से एओर्टा। ये पल्मोनरी वेन के अंदर, जो पल्मोनरी आर्टरी के अंदर, जो एओर्टा के अंदर, यानी जो ब्लड जो ड्रेन करता है एट्रियम से वेंट्रिकल, और वेंट्रिकल से एओर्टा के अंदर जो ब्लड ड्रेन करता है, उस समय जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो। और जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल और सेमी ल्यूनर वॉल, सेमी लूनर वॉल क्लोज होते हैं, और उसमें जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं हार्ट साउंड, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे इसके बारे में। दो साउंड होती है, एक नॉर्मल और एबनॉर्मल। नॉर्मल हार्ट साउंड की बात करें तो हम सबसे पहले करते हैं एक S1, S2, S3 और S4। ये है नॉर्मल हार्ट साउंड। सबसे पहले बात करते हैं हम S1 की। ये हमारा सुंदर सा हार्ट, इसके अंदर 4 चैम्बर, ठीक है। जो ये ब्लड का फ्लो जब एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर जो ब्लड आता है नॉर्मल, ठीक है, जब यहां पर ये ब्लड ज्यादा भर जाएगा एज कंपेयर टू द वेंट्रिकल, वेंट्रिकल से एट्रियम के अंदर प्रेशर ज्यादा होगा, तो 0.5 सेकंड के लिए, 0.5 सेकंड के लिए विदाउट चेंजिंग इन द लेंथ एंड वॉल्यूम ऑफ द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन होता है, और इसके कारण ये एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल क्लोज हो जाते हैं, तो साउंड आती है, उससे कहते हैं S1 साउंड। S1 साउंड इज आल्सो नोन एज लब साउंड। अब इसको लिसन कर सकते हैं, लिसन सुनाई देती है, तो वो होती है स्टेथोस्कोप से, स्टेथोस्कोप। और फादर ऑफ स्टेथोस्कोप की बात की जाए तो वो है रीने। फादर ऑफ स्टेथोस्कोप कौन है? रीने। और S1 साउंड इज आल्सो नोन एज लब साउंड, ठीक है। अब इसका कॉज, किस कारण ये S1 साउंड सुनाई देती है, तो ये है एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। इस तरफ भी होता है, तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व जब क्लोज होते हैं तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है। तो क्लोजिंग ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, इसके अंदर दो वॉल्व हो गए, एक तो ट्राइकस्पिड और एक है बाइकस्पिड, जिसको कहते हैं मिट्रल वॉल्व। मिट्रल वॉल्व, ठीक है। नॉर्मली जो मिट्रल वॉल्व का जो ट्रांसप्लांट करते हैं वो सूअर की फैट से करते हैं, ठीक है। जो अगर जीनोग्राफ्ट हो, ठीक है, उसमें देखें तो ग्राफ्टिंग होती है, जीनोग्राफ्टिंग। उसमें नॉर्मली जो हम यूज करते हैं मिट्रल में, तो एक डेक्रोन के ले सकते हैं, स्टेनलेस स्टील के भी ट्रांसप्लांट करते हैं, और ये करते हैं हम सूअर के मांस के, ये पिग फैट होती है, उससे हम यूज करते हैं उसका, ठीक है। अब हम बात करें, अब साउंड की बात कर रहे हैं, तो कॉज है तो क्लोजिंग ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। इस वॉल्व की क्लोजिंग के कारण जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं S1 साउंड। अगर इसमें फेज की बात करें, कौन सी फेज के अंदर ये होता है, तो इसकी नॉर्मल फेज में बात करें तो नॉर्मल है आइसोवॉलेमिक, या इसको कह सकते हैं आइसोमेट्रिक फेज, आइसोमेट्रिक फेज 0.05 सेकंड के लिए तो होती है, लेकिन जो साउंड प्रोड्यूस होती है वो होती है 0.10 टू 0.17 सेकेंड। 0.10 से लेके 0.17 सेकेंड तक ये साउंड सुनाई देती है, ठीक है। अगर हम ईसीजी के अंदर देखें तो P, Q, R, S
और ये टी, पी क्यू आर एस और टी। ठीक है, ये साउंड प्रोड्यूस कब होती है? जब पीक आर होता है, यहां पर S1 साउंड सुनाई देती है। तो S1 साउंड इज आल्सो नोन एज लब साउंड, और ये लिसन बाय स्टेथोस्कोप, फादर ऑफ स्टेथोस्कोप इज रीने, और कॉजिंग ऑफ S1 साउंड, तो क्लोजिंग ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल में ट्राइकस्पिड वॉल और मिट्रल वॉल, इसको बाइकस्पिड वॉल भी कहते हैं। और फेज की बात करें तो इसमें आइसोवॉल्यूमिक फेज और आइसोमेट्रिक फेज। जब ब्लड इसके अंदर कंप्लीट रूप से भर जाएगा और इसमें प्रेशर, इसमें वेंट्रिकल में जो प्रेशर होगा वो एट्रियम से ज्यादा होगा, तो ये प्रेशर क्रिएट करेगा, और प्रेशर क्रिएट करने के कारण ये वॉल क्लोज हो जाएंगे। इसी तरह इसी में होता है, ये प्रेशर क्रिएट करेगा और ये ट्राइकस्पिड वॉल क्लोज हो जाएगा। जब ये दोनों एक साथ क्लोज होंगे, जो साउंड प्रोड्यूस होगी उसे कहते हैं S1 साउंड, जो होती है 0.10 से लेके 0.17 सेकेंड तक। अब आती है हमारी S2 साउंड। S2 साउंड इज आल्सो नॉन एज डब साउंड। डब, S2 साउंड इज आल्सो नॉन एज डब साउंड। अगर इसके लिसन की बात करें, हम कैसे इसको सुन सकते हैं, तो है वो भी है स्टेथोस्कोप। आगे हमारे आएगा माइक्रोफोन, फिनोकार्डियोग्राम, अलग अलग इक्विपमेंट से हम सुनाई देती है ये साउंड। तो ये लिसन कर सकते हैं स्टेथोस्कोप से, कौन सी? S2 साउंड। ठीक है, अगर हम कॉज की बात करें, जब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर बढ़ जाएगा एज कंपेयर टू द एओर्टा और एज कंपेयर टू द पल्मोनिक, इसमें ब्लड प्रेशर ज्यादा होगा और एओर्टा और पल्मोनी के अंदर प्रेशर कम होगा, तो ये वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन करेगा, रैपिड इजैकुलेशन फेज करेगा, और जो ये कॉन्ट्रैक्शन इसके अंदर ब्लड आ जाएगा। ठीक है, अब ये कॉन्ट्रैक्शन करने के बाद में जब एओर्टा के अंदर ब्लड ज्यादा आ जाएगा एज कंपेयर टू द वेंट्रिकल, तो ये प्रेशर क्रिएट करेगा वेंट्रिकल के ऊपर, और जो सेमिल्यूनर वॉल है ये क्लोज हो जाएंगे। तब साउंड जो प्रोड्यूस होगी उससे कहते हैं S2 साउंड। तो कॉज क्या है? क्लोजिंग ऑफ सेमिल्यूनर वॉल, सेमिल्यूनर वॉल, क्लोजिंग ऑफ सेमिल्यूनर वॉल। और ये वॉल होते हैं, ये होते हैं, एक तो होता है एओर्टिक वॉल, एओर्टिक वॉल जो होते हैं लेफ्ट एट्रियम के नीचे, लेफ्ट वेंट्रिकल के नीचे, और दूसरा होता है पल्मोनिक वॉल, पल्मोनिक वॉल्व, ये होता है राइट वेंट्रिकल के नीचे। तो क्या है कॉज, क्या है इसका, क्यों होती है साउंड प्रोड्यूस? क्लोजिंग ऑफ सेमिल्यूनर वॉल, एक तो पल्मोनिक वॉल और एक एओर्टिक वॉल के अंदर, क्योंकि एओर्टा के अंदर प्रेशर ज्यादा हो जाता है वेंट्रिकल को, इंक्रीज ब्लड प्रेशर इन एओर्टा एज कंपेयर टू द वेंट्रिकल, देन जो ब्लड होता है, देन प्रेशर क्रिएट बाय ब्लड टू द वेंट्रिकुलर, और क्लोजिंग ऑफ द सेमिल्यूनर वॉल, नॉन प्रोड्यूस साउंड S2 साउंड। अगर हम ECG की बात करें, ECG के साथ इसका रिलेशन देखें, तो ये साउंड प्रोड्यूस होती है ये 0.22 सेकेंड, 0.22 सेकेंड के बाद में, आफ्टर टी वे के बाद में ये साउंड सुनाई देती है। तो ये हो गया हमारा S2 साउंड। अब आता है हमारा S3 साउंड। ये हो गया हमारा S2, दो तो हो गई कंप्लीट। अब है S3 साउंड। S3 साउंड क्या होती है? S3 साउंड इज आल्सो नॉन एज वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। जब ये एओर्टा के अंदर ब्लड कंप्लीट रूप से भर जाएगा, जो एज कंपेयर टू ब्लड प्रेशर इसमें एओर्टा में ज्यादा होगा एज कंपेयर टू द वेंट्रिकुलर, वेंट्रिकल से एट्रियम के अंदर प्रेशर ज्यादा होगा, तो वेंट्रिकुलर जो एट्रियम प्रेशर क्रिएट करेगा एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल के ऊपर, और वॉल्व ओपन हो जाएंगे और रैपिड फिलिंग जो ब्लड फोर्स के साथ में एट्रियम से वेंट्रिकुलर में आएगा। और जो 3 फेज होती है इसमें, एक रैपिड फिलिंग फेज,
स्लो फिलिंग फेज और एक एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फेज। तो रैपिड फिलिंग फेज के दौरान जो ब्लड इसके अंदर एट्रियम से वेंट्रिकल में आएगा, उस समय जो साउंड प्रोड्यूस होगी उसको कहते हैं वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। अगर हम लिसन की बात करें, कैसे हम इसको सुन सकते हैं, तो वो है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन के द्वारा हम इस साउंड को सुन सकते हैं। लेकिन आफ्टर किसी किसी पेशेंट के अंदर आफ्टर 30 ईयर के बाद में हम स्टेथोस्कोप से भी S3 साउंड सुन सकते हैं। ये नॉर्मली सुनाई नहीं देती है, लेकिन स्टेथोस्कोप से हम भी इस S3 साउंड को सुन सकते हैं। और जो फेज होती है, ये नॉर्मल जो फ्लो होता है, ये होता है 0.11 सेकेंड के लिए। और इसमें मोस्ट ऑफ द ब्लड ड्रेन होता है एट्रियम से वेंट्रिकल में, वो होता है 70 to 80% ब्लड। तो ये हो गई लिसन। अब उसका कॉज क्या है? ब्लड ड्रेन फ्रॉम एट्रियम टू वेंट्रिकल। एट्रियम से वेंट्रिकल के दौरान ब्लड आता है, इसके कारण ये साउंड प्रोड्यूस होती है। तो ब्लड ड्रेन फ्रॉम एट्रियम टू वेंट्रिकल। अब कॉज किस फेज के अंदर ये होता है? तो जो नॉर्मली जो फेज होगी, तो ये रैपिड फ्लो हो रहा है, तो ये इसकी फ्लो का फेज का नाम है रैपिड फिलिंग फेज। रैपिड फिलिंग फेज जो होती है 0.11 सेकेंड के लिए, और मोस्ट ऑफ द ब्लड जो ड्रेन होता है वो 70 to 80% ब्लड ड्रेन होता है। उसके बाद में आती है स्लो फिलिंग फेज, उसके अंदर भी 10% ब्लड फ्लो होता है। तो S3 साउंड सुनाई कब देती है? S3 साउंड ये जैसे PQRST हो गया तो फिर वापिस T, और P से अगर पहले देखें तो यहां पर भी T होगा, क्योंकि इस तरह यहां भी PQRS कॉम्प्लेक्स बना था। तो इसके बीच का जो साउंड ये होती है S3 साउंड, P और T, बिटवीन T एंड P वे, P एंड T वे के बीच में ये S3 साउंड प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो S3 साउंड को वेंट्रिकुलर गैलप साउंड लिसन कर सकते हैं माइक्रोफोन से। कॉजेज होता है इसका ब्लड ड्रेन फ्रॉम एट्रियम टू द वेंट्रिकल। एट्रियम से वेंट्रिकल में जो रैपिड फिलिंग फेज के दौरान जो ब्लड आता है, तो उसमें होता है ये S3 साउंड। अब लास्ट है हमारी S4 साउंड। जब एक हो गया एट्रियल रैपिड फिलिंग फेज के दौरान ये 0.11 सेकेंड में जो ब्लड ड्रेन हो गया वो था 70 to 80%। उसके बाद आती है स्लो फिलिंग फेज, 0.22 सेकेंड के लिए होती है, और इसमें 10% ऑफ द ब्लड, 10% ब्लड इसके अंदर ड्रेन करता है एट्रियम से वेंट्रिकल में। उसके बाद में एट्रियल की जो मसल में कॉन्ट्रैक्शन होता है, और उस समय जो 10% जो बचा खुचा जो ब्लड होता है वो भी इसमें ड्रेन करता है। जो उस समय जो एट्रियल मसल के वॉल के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन होता है और जो साउंड प्रोड्यूस होती है, उसे कहते हैं S4 साउंड। S4 साउंड, एट्रियल मसल के कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो इसे कहते हैं एट्रियल गैलप साउंड। एट्रियल गैलप साउंड लिसन कर सकते हैं। किससे लिसन कर सकते हैं? तो फर्स्ट तो दो तो हो गई S1 S2 स्टेथोस्कोप से, थर्ड हो गई हमारी माइक्रोफोन से। तो ये है हमारी फिनोकार्डियोग्राम। फिनोकार्डियोग्राम से हम इसको लिसन कर सकते हैं। क्यों? कॉज क्या है? तो एट्रियम की मसल कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड को ड्रेन कर रही है एट्रियम से वेंट्रिकल में, तो क्लोजिंग ऑफ, इसका कॉज हो गया। कारण क्या है? तो क्लोजिंग ऑफ एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन।
एट्रियम की मसल के अंदर जो कॉन्ट्रैक्शन के कारण ये साउंड प्रोड्यूस हो रही है, तो इसका कॉज हो गया क्लोजिंग ऑफ एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन। फेज कहे तो एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फेज, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन फेज, यानी एट्रियम मसल की कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो फेज होती है, उस दौरान जो बचा खुचा जो 10% ब्लड होता है, वो एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन करके उस ब्लड को ड्रेन कर देती है एट्रियम से वेंट्रिकल में। तो ये थी हमारी S4 साउंड। अगर हम चारों में क्लासिफाई करें और डिफरेंस देखें तो कुछ इस तरह से है। S1, S2, S3 और S4। तो S1 साउंड है वो आल्सो नोन एज लब साउंड, S2 आल्सो नोन एज डब साउंड, और S3 आल्सो नोन एज वेंट्रिकुलर गैलप साउंड, वेंट्रिकुलर गैलप साउंड। वेंट्रिकुलर कह सकते हैं या वेंट्रिकल गैलप साउंड। और जो S4 है वो है एट्रियल गैलप साउंड, एट्रियल गैलप साउंड। अब लिसन की बात की जाए, कैसे हमें सुनाई देती है ये साउंड। तो लिसन की बात करें तो लिसन, ये दोनों होते हैं S1 और S2, ये दोनों होते हैं स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप। जो S3 साउंड होती है ये, ठीक है, इसको हम कहते हैं माइक्रोफोन से चेक, माइक्रोफोन से। तो S4 साउंड होती है वो होती है फिनोकार्डियोग्राम से, फिनोकार्डियोग्राम। अब इसका कॉज क्या है, इसमें है एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कॉन्ट्रैक्शन। इसके अंदर आते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड मिट्रल वॉल्व, ट्राइकस्पिड एंड प्लस मिट्रल वॉल्व, इन दोनों में जो कॉन्ट्रैक्शन होता है उसके कारण होता है। तो कॉज क्या हो गया एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कॉन्ट्रैक्शन। S2 साउंड होती है, इसमें हो गया सेमील्यूनर वॉल्व कॉन्ट्रैक्शन, सेमील्यूनर वाल्व कॉन्ट्रैक्शन। इसके अंदर हम वॉल्व देखें तो एक होता है एओर्टिक वॉल्व प्लस पल्मोनिक वॉल्व, ठीक है। तो एओर्टा और पल्मोनिक वॉल्व के अंदर जो ब्लड का प्रेशर क्रिएट करेगा वेंट्रिकल में, और जो वेंट्रिकल का जो एओर्टिक सेमील्यूनर वॉल्व है वो क्लोज हो जाएगा, तब साउंड प्रोड्यूस होगी, वो थी S2 साउंड। इसमें था ब्लड रैपिड ड्रेन, एट्रियम टू वेंट्रिकल साउंड प्रोड्यूस होगी, वो थी S3 साउंड। और S4 साउंड कब सुनाई देती है, जब कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मसल, प्रोड्यूस साउंड नॉन एज एट्रियल गैलप साउंड। फेज, तो इसमें फेज होती है, इसे कहते हैं आइसोवोलेमिक फेज, आइसोवोलेमिक, या कह सकते हैं इसको आइसोमेट्रिक फेज और आइसोमेट्रिक फेज। और अगर S2 साउंड की बात करें तो इसे कहते हैं प्रोटोडायस्टोलिक फेज,
प्रोटोडायस्टोलिक फेज, इसकी अगर बात करें तो ये 0.10 से लेके 0.17 सेकेंड तक, और ये होती है 0.10 से लेके 0.14 सेकेंड तक। तो प्रोटोडायस्टोलिक फेज इसमें हो गया आइसोमेट्रिक या आइसोवोलेमिक फेज। इसके अंदर जो साउंड होगी उसे कहते हैं रैपिड हो रहा है तो रैपिड फिलिंग फेज, रैपिड फिलिंग फेज ये होता है 0.11 सेकेंड तक, और इसमें ब्लड ड्रेन होता है 70 to 80%। और ये है एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फेज, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फेज, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन फेज ये होती है, ये भी होती है 0.11 सेकेंड के लिए, और इसमें होता है ब्लड ड्रेन होता है वो होता है 10%। तो ये मेन अगर हम यहां से आंसर याद कर सकते हैं कि S1, S2, S3 और S4 साउंड, ठीक है। तो S1 साउंड आल्सो नोन एज लब, S2 डब, वेंट्रिकुलर गैलप साउंड, इसे कहते हैं एट्रियल गैलप साउंड। अगर लिसन की बात करें तो S1 और S2 स्टेथोस्कोप से, S3 माइक्रोफोन से, और S4 फिनोकार्डियोग्राम से। कॉज करें तो ये एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल क्लोज करते हैं तब आती है, ये सेमिन्यूलर वॉल क्लोज करें तब आती है, और ये होती है ब्लड ड्रेन होता है रैपिड, उस समय एट्रियम से वेंट्रिकल तब आती है, और ये होता है जब एट्रियल की मसल वॉल के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होता है तब, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ एट्रियल मसल वॉल दीवार, ठीक है। एट्रियम की वॉल जब कॉन्ट्रैक्शन करती है तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है। और फेज में बात करें तो S1 साउंड के लिए आइसोमेट्रिक या आइसोवोलेमिक फेज जो होती है 0.05 सेकेंड के लिए, और एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल क्लोज हो जाते हैं। दूसरा है प्रोटोडायस्टोलिक फेज, उसके अंदर होती है हमारी S2 साउंड। ये साउंड होती है जब एट्रियम एओर्टा के अंदर जो प्रेशर ज्यादा क्रिएट हो जाता है, और ये प्रेशर क्रिएट करता है वेंट्रिकल के ऊपर, जब प्रेशर वेंट्रिकल में प्रेशर एओर्टा से कम हो जाए तब ये प्रेशर क्रिएट होता है और सेमिल्यूनर वॉल क्लोज होता है, उस समय साउंड प्रोड्यूस होती है, उसे कहते हैं S2 साउंड या डब साउंड। ये होती है 0.10 से लेकर 0.14 सेकंड तक। S3 साउंड जो रैपिड फ्लो के द्वारा जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल ओपन होते हैं और फर्स्टली जो रैपिड फ्लो होता है 0.11 सेकंड के लिए, तो 70 to 80% ब्लड फ्लो हो जाता है। नॉर्मली ये ग्रेविटी के कारण होता है, और जो ये फ्लो होता है उस समय जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं S3 साउंड। और S4 साउंड में जो बच्चा खुचा जो ब्लड है, एक तो रैपिड फिलिंग फेज के अंदर 70 to 80%, बाद में आती है स्लो फिलिंग फेज, उसमें 10%, बाद में जो एट्रियम की मसल वॉल होती है वो कॉन्ट्रैक्शन करके जो बच्चा खुचा जो ब्लड है 10%, वो होती है 0.11 सेकंड के लिए वापस होती है, और 10% ब्लड ड्रेन करती है वेंट्रिकल में, तब साउंड प्रोड्यूस होती है, उससे S4 साउंड। ECG में देखे तो सबसे पहले जो साउंड सुनाई देती है वो थी S3 साउंड। अगर एक सिंपल PQRS कॉम्प्लेक्स में अंदर हम देखें तो P और P इसके बीच में जो होता है S3 साउंड, तो सबसे पहले AV वॉल ओपन होंगे और ब्लड ड्रेन होगा, तो सबसे पहले कौन सी होगी हमारी S3 साउंड। अब 70 to 80% ड्रेन हो गया, उसके बाद में एट्रियल मसल कॉन्ट्रैक्शन करती है और S4 साउंड प्रोड्यूस होगी। तो ये P और Q के बीच में, P और Q के बीच में S4 साउंड, ठीक है। P और Q के बीच में हो गई हमारी S4 साउंड, ठीक है। उसके बाद में ये ब्लड ड्रेन हो गया, एट्रियल मसल वेंट्रिकल में आ गया। उसके बाद में जब वेंट्रिकल के अंदर प्रेशर एट्रियम से ज्यादा बढ़ेगा और जो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन करेगा, उसके कारण जो 0.5 सेकंड के लिए विदाउट चेंजिंग इन द लेंथ एंड वॉल्यूम, जब ये एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल क्लोज होता है उस समय कोई भी ऐसा प्रेशर क्रिएट नहीं होता जिससे जो वेंट्रिकल की लेंथ और वॉल्यूम के अंदर कोई डिफरेंस हो, ठीक है। उस समय जो कॉन्ट्रैक्शन के कारण जो नॉर्मल छोटा 0.5 सेकंड के लिए 0.05 सेकंड के लिए होता है, उस समय जो वॉल क्लोज होने के कारण जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं S1 साउंड, ठीक है। और ये होती है पीक आर पर, ठीक है। और उसके बाद में जो होती है S2 साउंड सबसे बाद में आती है, ये आती है आफ्टर T के बाद में, पीक T के बाद में आती है। ये था S3, S2, S3, S1, S2, S3 और S4 साउंड। अब आती है एबनॉर्मल हार्ट साउंड।
एबनॉर्मल हार्ट साउंड के बारे में बात करें तो ये होती है 3 तरह की। एक होती है सिस्टोलिक, एक डायस्टोलिक और एक होती है कंटिन्यूअस। ये छोटा सा टॉपिक है, देख लो। एक होती है सिस्टोलिक, एक होती है डायस्टोलिक और एक होती है कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस अब होता है ये एट्रियम, प्यारा सा हार्ट, ये एट्रियम और ये वेंट्रिकल। तो एक होता है, यहां होते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, ठीक है। अगर हम सिंगल की बात करें, ये एट्रियम और ये वेंट्रिकल और ये हो गया हमारा पल्मोनिक। तो एक तो ये तो हो गया हमारा सेमील्यूनर वॉल्व और ये हो जाता है हमारा एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व। और जो ये बीच में जाता है, अगर कोई ओपनिंग हो तो इसे कहते हैं वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, ठीक है। अगर यहां पर होती है एओर्टा और एओर्टा के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है तो इसे कहते हैं को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा, ठीक है। वॉल के बीच में कोई फर्क आ जाए, डिफरेंस आ जाए और एब्नॉर्मल ओपनिंग हो जाए, उसे कहते हैं वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। और इसके अंदर जो एओर्टा के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है इसे कहते हैं को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा। अब यहां पर होता है पल्मोनिक वॉल्व, जो पल्मोनरी आर्टरी लेके जाती है ब्लड, और यहां होती है एओर्टा। अब इन दोनों के बीच में एब्नॉर्मल कनेक्शन हो जाए तो इसे कहते हैं पेटेंट डक्टस आर्टियोसस। ये नॉर्मली फीटस सर्कुलेशन के अंदर ओपन रहता है क्योंकि लंग्स इमेच्योर होते हैं, लेकिन अडल्ट के अंदर ये क्लोज हो जाती है। ये क्लोज नहीं होती है तब ये कंडीशन देखने को मिलती है। अब हम इसके अंदर अगर एओर्टा के अंदर आ जाए तो को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा, एब्नॉर्मल ओपनिंग हो जाए, इन दोनों के बीच में कनेक्शन हो जाए तो इसे कहते हैं डक्टस पेटेंट डक्टस आर्टरियोसस। इन दोनों के बीच में हो जाती है तो वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। अब आते हैं सिस्टोलिक हार्ट साउंड। एबनॉर्मल सिस्टोलिक हार्ट साउंड जब इनकम्पिटेंसी ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, इनकम्पिटेंसी ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व एंड स्टेनोसिस ऑफ द सेमील्यूनर वॉल्व या को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। इसके अंदर 4 आ गए। एक तो इनकम्पिटेंसी ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट या स्टेनोसिस हो जाए सेमील्यूनर वाल्व। तो स्टेनोसिस ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व। सेमील्यूनर वॉल्व कौन से? एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनिक वॉल्व। इसके अंदर स्टेनोसिस हो जाए या फिर इनके बीच में ये ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए एओर्टा के अंदर, इसे कहते हैं को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा। को एरेक्शन ऑफ एओर्टा, ये चारों कंडीशन हो जाए तो उसको कहते हैं सिस्टोलिक हार्ट साउंड। इनकम्पिटेंसी ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, इसके अंदर कंप्लीट नहीं हो स्टेनोसिस, लेकिन इनकम्पिटेंसी हो जाए, ब्लड का ड्रेन कम करे तो ये साउंड, इसे कहते हैं ब्रूट साउंड। ये हार्ट साउंड होती है, एबनॉर्मल हार्ट साउंड होती है, उसको कहते हैं ब्रूट साउंड या मर्मर साउंड आती है, ठीक है। तो ये सिस्टोलिक के अंदर आती है इनकम्पिटेंसी ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व या स्टेनोसिस ऑफ द सेमील्यूनर वॉल्व, स्टेनोसिस हो जाए या फिर को एरेक्शन ऑफ द एओर्टा, एबनॉर्मल ये ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए एओर्टा के अंदर, या वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट, वेंट्रिकल में एबनॉर्मल ओपनिंग हो जाए। ये चारों कंडीशन आती है तो होता है हमारा सिस्टोलिक हार्ट साउंड। अगर डायस्टोलिक की बात करें तो इसमें स्टेनोसिस ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, इसमें अपोजिट हो रहा है। इसमें इनकम्पिटेंसी ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व और डायस्टोलिक के अंदर इसमें स्टेनोसिस और इसके अंदर इनकम्पिटेंसी ऑफ सेमील्यूनर वॉल्व, ये दो कंडीशन हो जाती है। सिस्टोलिक के अंदर इसके अंदर इनकम्पिटेंसी और इसमें स्टेनोसिस हो रहा था,
लेकिन इसके अंदर उल्टा है, इसके अंदर स्टेनोसिस होगा और यहां होगा इनकम्पिटेंसी। ये तो था डायस्टोलिक साउंड। अब कंटिन्यूस के अंदर क्या होता है, जब पेटेंट डक्टस आर्टरियोसस, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसस कनेक्शन रह जाता है जब पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा के बीच में तो एबनॉर्मल कनेक्शन रह जाता है। लगी चाइल्ड अगर फिटस सर्कुलेशन देखे तब ये ओपन रहता है नॉर्मल, क्योंकि उसमें लंग्स मैच्योर नहीं होता है, लेकिन एडल्ट के अंदर लंग्स मैच्योर होता है, फिर भी ये ओपन रह जाता है। तो जो ये कंटिन्यू हार्ट साउंड आती है उसको कहते हैं एबनॉर्मल कंटिन्यू हार्ट साउंड। इसकी चॉइस ऑफ ड्रग्स, ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है, इंडोमेथासिन, इंडोमेथासिन। इस तरह होगी ये हार्ट साउंड एस नॉर्मल और एबनॉर्मल। नॉर्मल के अंदर S1, H2, H3, S4 और एबनॉर्मल के अंदर ब्रूट साउंड कह सकते हैं एबनॉर्मल को, या मर्मर साउंड कहते हैं। उसके अंदर सिस्टोलिक हार्ट साउंड, डायस्टोलिक हार्ट साउंड और कंटिन्यूस हार्ट साउंड। ये थी साउंड और उससे रिलेटेड कुछ बातें। थैंक यू टू सी